क्योंकि छोटी सी चीज है, क्या है कि मूली, हाँ जी। मूली को लेना है, छिलका उतारना है, हाँ जी। उसको काट काट के छोटे पीस नमक लगा के एक जाली वाले बर्तन में रख दो हाँ ताकि जी। उसका पानी नीचे टपक जाए। टपक जाए। रात भर पड़ा रहने दो। पानी टपकाने का मतलब क्या है कि जो मूली खाने से गंदी गैस बनती है, लोगों को डकार आते हैं, वो पानी में टपक गया, वो एक औषध बन गई, प्योर औषध। मूली औषध बन मूली गई। औषध बन गई। सवेरे उसको पानी में ऐसे धो लो, अच्छे हाँ से जी। धो हाँ के जी। फिर उसमें कुछ नहीं लगाना। हाँ जी। जो नमक लगाना है रात को, वो सिंधा नमक लगाना है, हाँ जिसको जी। रॉक साल्ट बोलते हाँ हैं। जी। वो वही पिंक काला वाला, नमक उसी को बोलते हैं। पिंक साल्ट। पिंक सॉल्ट। तो वो नमक जो लगता है, तो मूली का सारा पानी निकला, नमक के सारे जो मिनरल्स हैं वो उसमें आ गए।